शुरू करते हैं। बहुत ही आसान कनेक्शन है इसके। इस टाइमर के 4 पॉइंट बने होते हैं, बिल्कुल सादा से आसान से। 2 एक साइड पे पॉइंट बने हुए हैं, 2 एक साइड पे पॉइंट बने हुए हैं। इसके बारे में मैं आपको भी समझा देता हूँ। हायर की वॉशिंग मशीनों में जो भी मोटर लगी होगी उसकी 3 तारें होंगी, जिसमें से एक तार कॉमन होगी और 2 कैपेसिटर की होगी। जो भी वॉशिंग मशीनों में मोटरें लगी होती हैं इसी तरह होती हैं, 3 तारें होती हैं। बाद जो रिवाइंड हुई होती हैं, वाइंडिंग के बाद उसमें से कुछ लोग 4 तारें भी निकाल देते हैं, तार मोबाइल से कॉमन करनी पड़ती है। लेकिन ये ऑलरेडी कंपनी की तरफ से कॉमन उन्होंने निकाल के भेजी होती है। इसके ऊपर डायग्राम भी बनी होती है मोटर के ऊपर साइड पे, उससे भी आप देख सकते हैं। इसमें हमारी वाइट वाली तार कॉमन है और रेड और पिंक वाली तार हमारी 2 कैपेसिटर। सबसे पहले हम ये करेंगे, ये 2 तारें हम कैपेसिटर के साथ लगा देंगे। ऊपर आ रही है वो टाइमर एक साइड पे लगा देंगे, जिसमें वाइट वाले एरिया कम है, ऊपर नीचे साथ साथ बिल्कुल 2 पॉइंट इन पे लगा देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, मोटर की एक कॉमन तार है, इसको हम करंट देंगे, इसको हम न्यूट्रल दे देंगे। और दूसरा करंट हमने कहाँ पे देना है, टाइमर के ये जो वाइट वाला एरिया है, एक तो नाप वाली साइड पे पॉइंट है नीचे वाला, एक ऊपर वाला पॉइंट है ये वाला। इस ऊपर वाले पॉइंट के साथ हम दूसरी मेन तार लगा देंगे। न्यूट्रल हमने कॉमन के साथ लगा दी थी, मेन तार हमने इधर लगा दी है। इसके बाद इसके साथ एक बजर भी लगी होती है, जो आखिरी मिनट पे बजर हमारी ऑपरेट करती है और आखिरी मिनट पे पता चलता है कि हमारी वॉशिंग मशीन का टाइम खत्म होने वाला है। बजर हमारे पास इस वक्त अवेलेबल नहीं है। बजर की जगह मैं आपको एक इंडिकेशन लाइट लगा के दिखा देता हूँ, ताकि हमें पता चले कि बजर की जगह हमारी लाइट ऑन है। ये बजर की एक साइड पे लगा देंगे। बजर की जो दूसरी तार है वो जो हमारी वॉशिंग मशीन की मोटर की कॉमन तार है, जिसे हमने न्यूट्रल किया हुआ है, इसके साथ लगा देंगे।